पश्चिम बंगाल के बाद असम दौरे पर पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी। गुवाहाटी एयरपोर्ट के नए टर्मिनल का किया उद्घाटन। कहा, कांग्रेस की गलतियों को सुधार रहा है मोदी। अब भारत को नए नजरिए से देख रही दुनिया। मनरेगा का नाम बदलने पर सोनिया गांधी का बड़ा आरोप। कहा, मोदी सरकार ने मनरेगा पर चलाया बुलडोजर। मनमाने ढंग से बदला योजना का नाम। कोडिन कफ सिरप को लेकर अखिलेश यादव का योगी सरकार पर हमला। कहा, कोडिन को लेकर महत्वपूर्ण बातें छिपा रही सरकार। कोडिन भैया, कालीन भैया पर चले बुलडोजर। हनुमानगढ़ में किसानों की बड़ी जीत। विरोध के बाद कंपनी का फैसला। अब राजस्थान से बाहर लगाएंगे एथेनॉल फैक्ट्री। केस वापसी की मांग पर अड़े प्रदर्शनकारी। तोशाखाना 2 केस में इमरान खान और बुशरा बीबी को 17 साल की सजा। कोर्ट ने 1 करोड़ का जुर्माना भी लगाया। महंगे गहनों को बेहद कम दाम में खरीदने का आरोप। T20 वर्ल्ड कप के लिए टीम इंडिया का ऐलान। शुभमन गिल को नहीं मिला मौका। सूर्य की कप्तानी में ईशान किशन और रिंकू सिंह को वापसी मिली है। 7 फरवरी से विश्व कप का आगाज।